क्या आपको पता है हमें हिचकी क्यों आती है? हमने तो बचपन से यही सुना था कि जब कोई याद करता है तो हिचकी आती है। पर ऐसा नहीं है। दरअसल हमारे लंग्स के नीचे और पेट के ऊपर एक डायफ्राम नाम की मसल होती है। अब ये डायफ्राम ऊपर नीचे होती है जब हम सांस लेते हैं, ताकि लंग्स को जगह मिल सके अपने अंदर हवा भरने के लिए। पर होता क्या है कि जब हम जल्दी जल्दी खाना खाते हैं या इतना खाना खा लेते हैं कि पेट में जगह ही नहीं बचती, तब हमारा पेट फूल जाता है। और इसके फूलने से डायफ्राम को जगह नहीं मिल पाती ऊपर नीचे होने के लिए। तब डायफ्राम अजीब तरीके से काम करने लगता है, जिससे लंग्स भी सही तरीके से काम नहीं कर पाते। तो इसकी वजह से गले में मौजूद एक मसल जो सांस लेने और छोटे वक्त खुलती और बंद होती है, उसके भी दौरे पड़ने लग जाते हैं और इसी की वजह से हमें हिचकियाँ आती हैं।